तो गाइस अभी मैं घर से निकलने वाला हूँ। तो हेलो गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूँ रोहुल, आप लोग देख रहे हो ब्लॉग्स। आज बहुत दिन के बाद मैं मोटो ब्लॉग करने जा रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा बिजी सा। अभी मेरा मास्टर्स में भी एडमिशन हो गया है USTM में, यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी मेघालय में। तो इसकी वजह से मैं थोड़ा बिजी सा, इसलिए बहुत दिन से यूट्यूब में वीडियो नहीं डाल पा रहा था मैं। इसके लिए आप सभी से मैं माफ़ी चाहता हूँ। और मेरा बाइक का भी थोड़ा मतलब सर्विसिंग करना था। मेरा बाइक का सेंस पॉकेट, फ्रंट टायर, बाइक का फ्रंट टायर और बहुत कुछ मतलब ख़राब होकर रखे। तो अभी मैं जा रहा हूँ जोरहाट KTM सर्विस सेंटर मेरा बाइक का सर्विसिंग करने के लिए। मतलब 10-15 हज़ार का खर्चा हो ही जाएगा। मतलब बहुत सारा चीज़ें चेंज करना है मेरे बाइक का। तो अभी मैं जोरहाट सर्विस सेंटर जा रहा हूँ और अभी पास के जो पेट्रोल पंप है वहाँ पे फिल अप कर लूँगा मैं। और मेरा पास का जो लड्डूगढ़ पेट्रोल पंप है उसका पेट्रोल इतना अच्छा नहीं है, फिर भी मैं 100-150 का पेट्रोल डाला लूँगा अभी, नहीं तो रास्ते में खज्जल हो जाएंगे। इसलिए अभी यहाँ पे थोड़ा पेट्रोल डाला लेंगे, उसके बाद डायरेक्ट KTM सर्विस सेंटर के लिए निकलेंगे। तो चलिए गैस फटाफट से KTM सर्विस सेंटर चलते हैं और अभी मेरा बाइक का फिलअप कर लेते हैं और KTM सर्विस सेंटर जाके मेरा बाइक का क्या क्या चेंज हुआ और क्या क्या नया चीज़ लगा बाइक पे आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलिए गाइस फटाफट से चलते हैं जोरहाट KTM सर्विस सेंटर। तो चलिए गाइस। A few moments later. मेरा सेंस पॉकेट पूरी तरह से चला गया है। अभी नया सेंस पॉकेट लगने जा रही है, देख रहे हैं नया सेंस पॉकेट। ये पुराना वाला सेंस पॉकेट है, ये देख रहे हैं आप लोग, पूरी तरीके से चला गया है। अभी नया सेंस पॉकेट लगने जा रहा है, ये देख रहे हैं आप लोग। और नया क्लच केबल भी लग चुका है, ये देख रहे हैं। ये बहुत कुछ काम बाकी है यहाँ पे। सो गाइस मेरा सेंस पॉकेट पूरी तरीके से लग चुका है, ये देख रहे हैं आप लोग। नया सेंस पॉकेट लग गया है, ये देख रहे हैं। अभी इंजन चेंज होने जा रहा है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. तो गाइस अभी TFT डिस्प्ले का अपडेट होगा, ये देख रहे हैं वर्सन 1V0 है, अभी 1V11 होगा। जब से बाइक खाएगा तब से अपडेट ही नहीं किया है TFT डिस्प्ले। बस फर्स्ट टाइम अपडेट करेंगे मेरे बाइक पर TFT डिस्प्ले, फर्स्ट टाइम अपडेट करेंगे। तो देख रहे हैं 1V0 अभी 1V11 हो जाएगा। तो गैस अभी TFT डिस्प्ले का अपडेट होने जा रहा है, देख रहे हैं आप लोग। অকল মিটাৰটো ন হেল্ল' অঁ টিভিটা হেৰি কি ক'লে দি দে অঁ টিভিটা দি দে অঁ বিলটা Two days later. सो गैस अभी मैं पीछे आगे का टायर चेंज करने आया हूँ, ये देख रहे हैं आप लोग, पूरा चला गया आगे का टायर। अभी नया टायर खरीद के लाया हूँ, अपोलो अल्फा H1, पूरा 5000 का पड़ा ये टायर मुझे। अभी नया टायर लगेगा मेरे बाइक पे। सो गैस जब से मैं घर से आया था तब से बाइक वॉश ही नहीं किया था, और वॉश किया है बाइक को, बहुत गंदा, ज़्यादा तकरीबन गंदा हो गया था, इसलिए
तो देख रहे हैं गाइस, अभी बाइक वॉशिंग के देख रखा है, बाइक की वॉशिंग हो रहा है अभी। तो अभी थोड़ा चमकेगा बाइक वॉशिंग के बाद। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. सो गैस फाइनली मेरा बाइक वॉशिंग हो गया, ये देखिए आप लोग पूरा चमक रहे एकदम। ये देखिए आप लोग, जब घर से आया था तब से मैं धुला ही नहीं था, अभी पूरा चमक रहा है एकदम। अभी चला कर अच्छा लगेगा थोड़ा। तो चलिए गैस, अभी कुछ काम वाम है वो कर लेते हैं, उसके बाद क्या आता है आप लोगों को दिखाता हूँ।